इस वक्त हम सिंथन आपका नज़ारा दिखा रहे हैं। देखें, पहाड़ों पे बर्फ़ और अभी मैदान खाली है। मैदान के साथ साथ जो पहाड़ियाँ लगती हैं, सरसब्ज़ शादाब दरख्त, हरे भरे जंगलात। और देखिए इन बड़े बड़े चोटियों पर किस तरीके से बर्फ़ जमी हुई है। आज हम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि जनवरी का महीना, और इस जनवरी का महीने में लुत्फ़ अंदोज़ होने के लिए काफ़ी तादाद में सियाह यहाँ आ रहे हैं, टूरिस्ट यहाँ पर आ रहे हैं। देखिए, हम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं।